हेलो दोस्तों, मैं रोविल देसवाल। दोस्तों, मैं आज तुमको अपने यहाँ के एक बहुत ही पुराने मंदिर से रूबरू कराता हूँ, आश्रम से। यहाँ बुजुर्ग लोग आते हैं, बैठते हैं, अपना विश्राम करते हैं। गर्मियों का मौसम बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पर काफ़ी पेड़ पौधे हैं और देखिए, यहाँ पर काफ़ी लोग आकर के विश्राम करते हैं। ये वहाँ पर ये बाबा रहते हैं अंदर, उसमें बाबा अपना खाना पीना सोना जो भी है वहाँ पर रखते हैं। बुजुर्ग लोग आकर के यहाँ पर रामायण का पाठ भी करते हैं सुबह दोपहर में आकर के। सुबह से आ जाते हैं और दोपहर तक रहते हैं। और आगे चलते हैं, यहाँ पर एक मंदिर है और जो जिन बाबा ने इस आश्रम की जो स्थापना की थी उनकी भी समाधि है। बहुत ही अच्छे बाबा थे वो। देखिए, ये वाला मंदिर है, यहाँ पे शिव जी का मंदिर है अंदर। यहाँ इस मंदिर को भी लोगों ने बहुत ही अच्छे से बनाया है। देखिए, ये मंदिर है, काफी ऊंचाई शिव जी का मंदिर है। यहाँ पे सबसे अच्छी बात ये है कि मंदिर में शांति मिलती है, तो वो वास्तविकता है। यहाँ पे आने पे शांति मिलती है। ये देखिए, समाधि उन बाबा की है जिन्होंने इस मंदिर के आश्रम की स्थापना की। यहाँ पर अपने आत्माओं को परमात्मा से मिलाया। और देखिए, गर्मियों में बड़ा अच्छा लगता है यहाँ पर आकर के, शांतिपूर्वक बैठ के। ठंडी ठंडी हवा चलती है और आपके काफ़ी लोग आके बैठ के आराम करते हैं यहाँ। देखिए, खाने पीने की भी चीज़ें यहाँ पे होती रहती हैं। कटहल के पौधा हैं, आम के हैं, और आपके कटहल का पौधा किधर आ रहा है? ये रहा। बेल पत्थर, देखिए बेल पत्थर के भी हैं, आड़ू के भी पौधे हैं, गुड़हल के काफ़ी हैं, केले के पौधे हैं। ये वाले केले के पौधे हैं। ये सामने वाला ये गुड़हल का पौधा है। इसके बाद ये आम का पौधा, ये रहा आम का। अनेर है इससे पहले। कटहल का पौधा, ये बेल पत्थर का पौधा, ये वाला लंबा सा जो दिखाई दे रहा है। ऊपर देखिए, इस पर फल भी आया हुआ है, बेल पत्थर है। बेल पत्थर से आगे, थोड़ा सा आगे आपको दिखाई दे रहा होगा वो पौधा, वो कटहल का पौधा है। इससे साइड में जो ये वाला, ये जहाँ मेरा हाथ जा रहा है, ये वाला पौधा हमारा आड़ू का पौधा है। तो काफ़ी चीज़ें मिल जाती हैं यहाँ पे देखने के लिए, पुरानी चीज़ें जो अच्छा लगता है यहाँ पे देखने का। बर का पौधा भी है काफ़ी ऊंचाई पे। देखिए, बरगद जो बोलते हैं, ये रहा। यहाँ ये रहा बरगद का पौधा, काफ़ी टाइम पुराना है, तभी से जब से आश्रम बना है